आज मैं देखूंगा आखिर कैसा होता है इस 55 लाख रुपए के ट्रक के अंदर पूरे 24 घंटे बिताना। तो भाई ये 55 लाख रुपए के ट्रक की चाबी। लेट्स गो भाई, इस बड़े से हाथी पे चढ़ते हैं और केबिन इतना बड़ा कि 10 बंदे तो आराम से आ सकते हैं। और अंदर गर्मी ना हो इसलिए इसके अंदर एसी लगा हुआ है और एक प्लेन की तरह इसमें काफी सारे बटन लगे हुए हैं। और बोर ना हो इसके लिए एक म्यूजिक सिस्टम भी है। स्टीयरिंग इतना बड़ा कि सीट पर बैठते ही राजा वाली फीलिंग आती है। अब जैसे तैसे करके मैंने 5 घंटे बिताए और अंदर कुछ करने के लिए था नहीं, तो मैं बाहर खुली हवा में आ गया और बाहर का मौसम तो काफी खूबसूरत हो रहा था। इसकी बड़ी सी ट्रॉली के अंदर 500 बंदे तो आराम से आ जाए। फिर मैंने कुछ देर बाहर टाइम स्पेंड किया ही था कि अचानक से बारिश आ गई और मुझे वापस अंदर आना पड़ा। अब धीरे धीरे शाम हो रही थी और अंदर कुछ करने के लिए था नहीं, तो मैं लूडो खेलने लगा और गेम खेलते खेलते मैं अंदर ही सो गया। और 12 घंटे बीत जाने के बाद ट्रक के ओनर आते हैं और ये चैलेंज मुझे बीच में ही क्विट करना पड़ा। सब्सक्राइब कर लो, अगले 24 घंटे में ट्रेन में बिताऊंगा।